ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਪਾਇਆ ਸੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਉਸ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਪੇਪਰ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਸਾਰੇ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ ਇੱਥੇ ਹੈ ਬੀ ਏ ਐਂਡ ਬੀ ਐਡ ਕਲੈਸ਼ ਹਾਂ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਬਾਰ ਬਾਰ ਫੋਨ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਆਏ ਨੇ ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਆਏ ਆ ਬੀ ਏ ਬੀ ਐਡ ਕਲੈਸ਼ ਪੇਪਰ ਬਾਰੇ ਵੀਡੀਓ ਪਾ ਦਿਓ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਨੀਚੇ ਹੀ ਲਿੰਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੋਏਗਾ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਜੋ ਬੀ ਏ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਹੈ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨੀਚੇ ਲਿੰਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਨੀਚੇ ਵੀ ਲਿੰਕ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀਡੀਓ ਇਸ ਦੇ ਨੀਚੇ ਇਹ ਲਿੰਕ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਲੈਸ਼ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਲੈਰਿਟੀ ਹੈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਰ ਹਿਸਟਰੀ ਸੋਸ਼ੋਲੋਜੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜੀ ਪੀ ਜੀ ਟੀ ਲਈ ਕਿਵੇਂ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਬਾਰੇ ਹੈ ਇਹ ਤਿੰਨ ਹੈ ਹਿਸਟਰੀ ਸੋਸ਼ੋਲੋਜੀ ਕੁਐਸਚਨ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਿਸਟਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋਸ਼ੋਲੋਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਜੇ ਹੋ ਹੀ ਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਐਸ ਐਸ ਟੀ ਤਾਂ ਬਣ ਹੀ ਗਿਆ ਐਸ ਐਸ ਟੀ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਸਬਜੈਕਟ ਵੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਗੌਰਮੈਂਟ 'ਚ ਸੋਸ਼ੋਲੋਜੀ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਸੋ ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਪੀ ਜੀ ਟੀ ਲਈ ਐਲੀਜੀਬਲ ਬਣਨਾ ਹੈ ਪੀ ਜੀ ਟੀ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਪੀ ਜੀ ਟੀ ਹਿਸਟਰੀ ਲਈ ਬਣਨਾ ਹੈ ਹਾਂ ਸੋਸ਼ੋਲੋਜੀ ਲਈ ਬਣਨਾ ਹੈ ਸੋਸ਼ੋਲੋਜੀ ਲਈ ਬਣ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਨਹੀਂ ਪੋਸਟਾਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਓਕੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਟੀ ਜੀ ਟੀ ਲਈ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਸੋ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਬਣ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੀ ਜੀ ਟੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਲਈ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐੱਮ ਏ ਹਿਸਟਰੀ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਇਹ ਨੰਬਰ ਇੱਕ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਪੇਪਰ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਆਲਰੇਡੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਦੇਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਦੋਂ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ ਐੱਮ ਏ ਹਿਸਟਰੀ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਬੀ ਐੱਡ ਐੱਸ ਐੱਸ ਟੀ ਲੈ ਕੇ ਕੀਤੀ ਸੀ ਹੁਣ ਬੀ ਐੱਡ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਬੀ ਐੱਡ ਦਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਬੀ ਐੱਡ ਦਾ ਸਾਲ ਪੂਰਾ ਇਹ ਬੀ ਐੱਡ ਐਂਡ ਹੋ ਗਿਆ ਐਂਡ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਬੀ ਐੱਡ ਦਾ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਦੇਣਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੈਡਾਗੋਜੀ ਆਫ ਹਿਸਟਰੀ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਪੀ ਜੀ ਟੀ ਲਈ ਪੈਡਾਗੋਜੀ ਆਫ ਹਿਸਟਰੀ ਦਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਸਦਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਸੋਸ਼ੋਲੋਜੀ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਿਸਟਰੀ ਦੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨੇ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵਾਈ ਉਸੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰੋ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਦੇ ਪੇਪਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕੁਝ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਦਿਓ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਦਾ ਵੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਦਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਸਰ ਇਹ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਪੇਪਰ ਦੇਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਬੀ ਐੱਡ ਲਈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੈ ਇਹਦਾ ਸਿੱਧਾ ਉੱਤਰ ਇਹ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿੱਧਾ ਅਤੇ ਸਪਸ਼ਟ ਉੱਤਰ ਹੈ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਬੀ ਐੱਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਨ ਲਓ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਗਾਈਡ ਕਰੋ ਉੱਤਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬੀ ਐੱਡ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ ਇਹਨੂੰ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਬਿਫੋਰ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਪਹਿਲਾਂ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਬੀ ਐੱਡ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿ ਜੇ ਬੀ ਐੱਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਜੇ ਦੇਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਦੇਣ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਡਿਊਰਿੰਗ ਵੀ ਹੈ ਡਿਊਰਿੰਗ ਇੱਕ ਪੰਗਾ ਹੈ ਕਿ ਕਲੈਸ਼ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਲੈਸ਼ ਲਈ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਵੀਡੀਓ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸੈਮ 1 ਸੈਮ 2 ਦਾ ਉਧਰੋਂ ਬੀ ਐੱਡ ਦੇ ਸੈਮ ਦਾ ਜੇ ਕਲੈਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪੇਪਰ ਛੱਡਣਾ ਪਏਗਾ ਬੀ ਐੱਡ ਦਾ ਹੀ ਛੱਡਣਾ ਮੋਸਟਲੀ ਬਣਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਲਓ ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲੈਸ਼ ਦਾ ਪੰਗਾ ਤੀਸਰਾ ਹੈ ਕਿ ਆਫਟਰ ਬੀ ਐੱਡ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ ਆਫਟਰ ਹੈ ਨਾ ਆਫਟਰ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ 2 ਸੈਮ ਜਾਂ 3 ਸੈਮ ਬੀ ਐੱਡ ਦਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਅਤੇ 3 ਸੈਮ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਇਹ ਪੇਪਰ ਦੇਣ ਨੂੰ ਜੇ 3 ਸੈਮ ਲੱਗ ਗਏ ਮੰਨ ਲਓ ਬੀ ਐੱਡ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ ਸਾਰ ਹੀ ਪੋਸਟ ਗੌਰਮੈਂਟ ਪੋਸਟ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਹਨ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪੇਪਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਜਦ ਤੱਕ 1.5 ਸਾਲ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਟ ਮੀਨਸ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪੋਸਟ ਵਾਲੀ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਮਿਸ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਸੋ ਆਨਸਰ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਡਿਊਰਿੰਗ ਵੀ ਆਫਟਰ ਵੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਕਦੋਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਰ ਪੀ ਯੂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੈ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਪੇਪਰ ਪੀ ਯੂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੈਂ ਬਕਾਇਦਾ ਖੁਦ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡੇਟ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਉਸ 'ਤੇ ਜੋ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਹੈ ਫੀਸ ਹੈ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਵੱਖਰਾ ਵੀਡੀਓ ਪਾ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਡੇਟ ਹਜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸੇ ਮਹੀਨੇ
फॉर्म फिल करने शुरू होणगे और डेट काफ़ी हुंदी है क्योंकि ये एग्जामीनेशन फॉर्म की डेट उ हुंदी है जिहड़े तुहाडे एग्जामीनेशन फॉर्म जिहड़े बी एड के ग्रैजुएशन के दूसरे जाने हैं सेम डेट है। सो अजे डेट आई नहीं है पर बाकी दी मैं अलग तो वीडियो तुहानू पा दिंदा हाँ। हैलो सर, मेरी रीवैल्यूएशन का रिजल्ट अक्टूबर विच आया है, मेरी एडमिशन विच पॉसिबिलिटी किन्नी है? तुसी जे कॉन्फिडेंशियल रिजल्ट कढ़वा सकते हो अक्टूबर विच तां आएगा बहुत लेट है, तुसी सितंबर तक जे कढ़वा सकते हो, सितंबर शुरू तक है ना, जां इहदे मिड विच अगस्त, हाँ अगस्त दे एंड ते थोड़ा जिहा बाद विच सितंबर दे शुरू विच जे कॉन्फिडेंशियल कढ़वा सकते हो तां फिर तुहाडी गल बन जाएगी, फिर हो सकता है। नेक्स्ट है सर, ये कॉलेज वाले आप ही फिल करेंगे? जे तुसी ये क्वेश्चन पूछा है रिगार्डिंग एडिशनल पेपर, कॉलेज वालिया ने नहीं फिल करना? नो, ये तुसी खुद भरना है यूर सैल्फ जड़ा है एडिशनल दा। ओके, ये तुहाडी अपनी जिम्मेवारी है, कॉलेज दा इसका कोई नाता नहीं है। हाँ, बी एड का एडिशनल तुसी भर रहे हो, बी एड का एडिशनल विच जां कोई भी प्रैक्टिकल का एडिशनल है उस विच पहला कॉलेज विच तुसी फॉर्म भरते हो, कॉलेज विच एडमिशन ते फीस जमा करवा देंदे हो, फिर यूनिवर्सिटी ये सारा कुछ करते हो। नैक्सट है सो ये तुहाडा अपना काम है। सर GNDU ते भी प्लीज, गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी दे जिहड़ी डेट है जां प्रोसीजर है उससे एक वीडियो तो मैं पा चुका हाँ, दो वीडियो इस दे नीचे लिंक दिते गए हैं वो देख सकते हो, लेकिन दूसरा जिहड़ी उहदी डेट है वो पहला फोन करके पुछया सी, वो कहिंदे सी 16-17 तरीक तो फॉर्म फिल करने शुरू हो जाने हैं और मैं हुण भी इस वीडियो बनाउण तो पहला भी पता करके हटिया हाँ, तो वो कॉलेजिज नूं पूरी जिहड़ी है डेट्स बारे है ना इनफॉर्मेशन आनी है, जो ही आती है उस पर मैं वीडियो बना दाँगा, 2-4 दिन के 3 दिन के आ जाएगी, फिक्र ना करो, बस मैं पूछते रहियो, याद आ जाता है। सर BA दे एडिशनल पेपर दी सेम 1 दी फीस 8,940 सारियां दी है जां SC OBC जनरल कैटेगरी दा भी प्रोसेस है कोई? नहीं, इहदे विच फीस फिक्स है, जिस तरह मैं तुहानूं डॉक्यूमेंट दिखाया सी उहदे विच लिखी हुई है। फीस बारे एक होर मैं यूनिवर्सिटी तो क्लैरिटी कीती सी, वो ये है कि जिहड़े रजिस्टर्ड बच्चे ने उन्हां दी फीस बनती है सब कुछ पा के है ना 120 प्रोसैसिंग फीस पा के 9,060 बनती है और जिहड़े रजिस्टर्ड नहीं है बच्चे उन्हां दी 10,940 रुपए बनती है, ये हुण मैं दोबारा पता किया सी। सो कैटेगरी वाइज कोई ऐसा अजिहा कंसैशन लिखिया नहीं है, जे मेरे को इनफॉर्मेशन आई मैं दे दाँगा। सर मैं माइग्रेशन कराया होया है, ये बड़ा अच्छा केस है ध्यान नाल देखना, कराया होया है पंजाबी यूनिवर्सिटी चों बट मेरी ग्रैजुएशन पंजाबी यूनिवर्सिटी चों हुई है, ध्यान नाल सीखण इस केस तो सीख सकते हाँ। इन्होंने BA की हुई है, BA की हुई है PUP तो, ओके BEd कर रहे ने कितों PUC तो चंडीगढ़ तो, ओके ये डिफरेंस है। हुण की है कि BEd कर रहे ने यूनिवर्सिटी अंडर कर रही हाँ कि हुण मैं इंग्लिश का एडिशनल पेपर फुल कर सकती हाँ, से मैं पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला फोन करके पता किया कि वो अजिहा केस है पंजाब यूनिवर्सिटी अपनी तो BA की हुई है और इत्थे तुसी हुण BEd कर रहे हो तो इसलिए क्योंकि दोनों ही रेगुलर कोर्स ने, यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट है तो तुहानू माइग्रेशन चाहिदी है, तुहाडे लई सुजैशन ये है कि तुहानू माइग्रेशन दे पंगे विच नहीं पैना चाहिदा। फॉर एग्जाम्पल तुसी BA PUP तो की है, BEd इत्थों कर रहे हो तो तुहानू एडिशनल पेपर ही पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ तो कर देना चाहिए है, उस पर अलग वीडियो होनी आ जाएगा। सो वो अलाउ करते हैं कि दूसरी यूनिवर्सिटी तो ग्रेजुएशन की है तो तुम इधरों कर सकते हो, मेरे ख्याल फीस का भी शायद उत्थे फर्क होएगा, सो तुहाडे लई सल्यूशन यही बनता है। सर प्लीज़ रिप्लाई मैं कर दिता सी की सीगा, ओके मैं BEd च मैथ रखिया है मेजर, सर उहदे नाल पंजाबी रखी है माइनर बस, बट मेरे कोल इलैक्टिव सबजैक्ट है नहीं सी BA च, हुण दसो मैनू एडिशनल सबजैक्ट करना कंपलसरी है? ये कह रहे ने मैं BEd च मैथ रखिया सी, ओके BEd विच मैथ हो गया और मेजर कोई प्रॉब्लम नहीं है, उस दे नाल पंजाबी रखिया सी माइनर, ओके बट मेरे कोल इलैक्टिव सब्जैक्ट है नहीं, है ना, इलैक्टिव मीन इन्होंने पंजाबी इलैक्टिव नहीं की, नो ए नो
की। ओके तो हूँ दस दो कि मैंने अडिशनल सबजैक्ट करना कंपलसरी है जां मेरा एन जी सरजू क्योंकि मैं मैथ टीचर ही बनना है पंजाबी तो ऊ ई कर रहा सी बस। देखो जे तुसी एलिजिबल होना चाहते हो टी जी टी पंजाबी ले, ठीक है पी जी टी नहीं टी जी टी पंजाबी ले, फिर तुहानू हर हालत विच अडिशनल पेपर देना पैना है, फिर अडिशनल पेपर देना पैना है। जे तुसी ए कहंदे हो कि मैं सिर्फ मैथ मैं तीन साल इतने पढ़िया होया है इलैक्टिव एज ए और पैडागोजी ऑफ मैथ तुसी पढ़ लिया है ग्रेजुएशन च भी पढ़िया है, फिर तुसी टी जी टी मैथ्स लई 100% गवर्नमेंट जॉब लई एलिजिबल हो और इहदे लई तुहानू कुछ भी अडिशनल करना नहीं पैना। क्वेश्चन ये क्यों विवरण इन्ना कर रहा हाँ क्योंकि कई बच्चे ये पूछ रहे ने कि एक करके ही इहदे लई एलिजिबल होवोगे, नहीं तो तुहाडा एक सबजैक्ट का संबंध दूसरे नाल नहीं है, एक सबजैक्ट की एलिजिबिलिटी वक्री है, करो ना करो दूसरे की करो ना करो। जे ज़्यादा लिए एलिजिबल होना चाहते हो क्योंकि पंजाबी दियाँ कई बार पोस्टा अजिहा होया है उधर तुक्का लग जाता है, जे नहीं है इंट्रस्ट इधर एनर्जी लाओ ये भी बेस्ट है कि एक पास एनर्जी ला के ज़्यादा गेन होंदा है। सो तुहानू पंजाबी दा एडिशनल देने की कोई जरूरत नहीं है जे तुसी पंजाबी दा बनना ही नहीं चाहते, जे एलिजिबल बनना है फिर बनना फिर तुसी कर सकते हो। हाँ एंड ये ना करन नाल मैथ दा तुहाडा कोई संबंध नहीं है, कोई नुकसान नहीं है, तुहानू तुसी मैथ लई इंडिपेंडेंटली इस तरह जे तीन साल पढ़िया है तो एलिजिबल हो, बाकी गवर्नमेंट जो कंडीशन है वह लागू होणगियां। सर जी गुरु नानक देव यूनीवर्सिटी का भी दस दो, गुरु नानक देव यूनीवर्सिटी का बस 16 लास्ट तो फॉर्म शुरू होने से मैं वीडियो बना देंगा, प्रोसीजर जो हजे तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई, कॉलेजेस नू इन्फॉर्मेशन आनी है, वैबसाइट पर इन्फॉर्मेशन वो आनी ही नहीं है। ठीक सर कैफे आले तो कहते हैं 11-12 हज़ार फीस, जदों असी बनांगे असी अनाड़ी बनांगे असी पढ़े लिखे नहीं बनांगे, सारा कुछ दूजे दे हाथ सौंपांगे तो ये अजिहा ही होएगा। असल फीस हुण तुहानू मैं दस दित्ती है, जदों मैं उत्थे यूनिवर्सिटी अथॉरिटी नाल भी गल कर रहा सी तो उन्होंने मैं दस्या कि कैफे वाले जो राइट इन्फॉर्मेशन रोंग बना के ज़्यादा फीस भी लै लेंदे हुण, अजिही सूरत विच गलती साडी है, वह कहिंदे कि सानू पुछण नहीं आंदे। सो हुण तां जरिया दो बन गए हन, तुसीं मैनू सवाल पुछो उदों ही पुछ के मैं तुहानू दस दिंदा हाँ हाँ। सो फीस जिन्नी है उन्नी लगेगी, सिर्फ तुसी फॉर्म खुद फिल करना है, कैफे वाले को भरवाउण जांदे हो, जे टीचर बनना है तो फॉर्म फिल अज ही करना क्यों नहीं सीख लेंदे राजे, उन्होंने सीखो। जिन्ना मैं बहुत ही नलायक एकेडमिक पुअर रिकॉर्ड मेरा मतलब, पर फिर भी जिन्ना भी है तुहानू थोड़ा बहुत दस रहा हाँ। सो तुसी तो मेरे तो वध काबल हो, ये मैं साबित कर दाँगा कि तुसी वध काबल हो। सो ये डिपेंड तुसी कर रहे हो जो तो ते फायदे उठाए जाएंगे। सो ये फीस विच उन्हां दा अपना मार्जिन है, अपना फायदा है, उन्होंने कहना असी भी रोटी खानी असी भी बिजनेस कर रहे हैं, सो वो उन्ना ज़्यादा वधा चढ़ा के दसते हैं। जे मार्जिन थोड़ा है तुसी करवाना चाहते हो करा लो, लेकिन जो स्पष्ट फीस है वो तुहानू दस दित्ती गई है वो गलत है, वो तो मैं वैबसाइट तो उतार के तुहानू दसी है, सामने वैबसाइट तुहाडे खोली है ना, आ देखो तुहाडे जो जो साथी ने वो जवाब दे रहे हैं 1801 समिस्टर की एग्जाम का है, दो समिस्टर च ही हुंदा है अडिशनल पेपर, फिर 11-12 हज़ार क्यों है ना तुहानू दस रहे हैं। सो तुसी सर DNDU का BA का अडिशनल पेपर का स्टार्टिंग डेट, हाँ अभी शुरू नहीं हुई, जब भी शुरू होगी बता दूंगा, आने वाली है 1-2-3-4 दिन में हो जाएगा, 16 वैसे उन्होंने बोली थी 16। सर मेरा कॉलेज फॉर्म च सिर्फ एक ही कॉलेज सिलेक्ट होया है जी, सिर्फ इस फॉर्म फिल गलती नू वो तुहानू दस्या होया सी, आ देखो शायद इन्होंने भी दस्या होएगा है ना, अच्छा मैं ही दस्या होया हाँ, ये तो तुसी वीडियो देख के करैक्शन करके मेल कर दो, कर देंदे ने सही, सिर्फ एक ही कॉलेज लोक होया है जी, कोई गल नहीं तुसी दोबारा करैक्ट करवा सकते हो करवा लो। सो ए सी अडिशनल दे रिगार्डिंग, कोई अडिशनल दे रिगार्डिंग होर आती है, बाकी पंजाब यूनिवर्सिटी गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी दे अडिशनल दी इन्फॉर्मेशन अगले वीडियो च आ जाएगी, इंप्रूवमेंट ते भी दे देंगे, माइग्रेशन दी भी गल कर देंगे। थैंक यू।